चलो। छोटा सा मेरा जहां है। बहनचोद। एक और टाइम। म्यूजिक। मुझे जाने दो, मुझे मुझे जाने दो। मेरी माँ मेरा इंतजार कर रही है। मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। मजा नहीं आ रहा है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? तो चलिए शुरू करते हैं। कौन है बे तू?